हेलो गाइस। आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो आपका वीवो फ़ोन है तो वीवो फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर जो आपके फ़ोन की जो साउंड प्रॉब्लम है, जैसे अगर आपके फ़ोन में जो साउंड प्रॉब्लम आ रही है बार बार, जो फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं, और जो आपका फ़ोन का साउंड है सही तरीके से काम नहीं करता है तो साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो आज हम जो स्पीकर की प्रॉब्लम है वो भी आपका वर्क नहीं हो पा रहा है तो उसको भी कैसे ठीक कर पाएंगे, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के आइकन्स हैं आपके फ़ोन में इस तरीके से शो हो रहे हैं। तो आपको स्वाइप करना है, स्वाइप करते ही वाला आइकन्स ओपन हो जाएंगे। फिर आपको सेटिंग्स पे जाना है और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो जो आपके फ़ोन में जो फ़ोन की जो प्रॉब्लम है तो उसको आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम को। तो सिंपली सॉल्व करने के लिए आपको जाना होगा यहाँ से साउंड एंड वाइब्रेशंस पे। जब आप साउंड एंड वाइब्रेशंस पे चले जाते हैं और जैसे अगर आपके फ़ोन में साउंड वगैरह नहीं आ रहा है, जैसे शायद आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे, तो इसको आपको साइलेंट मोड पे से हटा देना होगा। जब साइलेंट मोड से हटा देंगे तो साउंड वगैरह आपके फ़ोन में शो करता है। इस तरीके से आप देख सकते हैं जब आपके फ़ोन में बिल्कुल साउंड नहीं शो हो रहा है दो टाइम पे, तो फिर सिंपली आप देख सकते हैं कि यहाँ से भी आप साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सिंपली यहाँ से अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब ऑफ कर देते हैं तो जो आपका साउंड की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी और साउंड वगैरह आपके फ़ोन में शो करेगा। तो इस तरीके से साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और आपके फ़ोन में जो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे इसको ऑफ के। और जैसे यार आपके फ़ोन में स्पीकर बिल्कुल भी काम नहीं करे तो स्पीकर की प्रॉब्लम के लिए आपको इसको ऑफ़ करना होगा। फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना। जब आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाता है तो जो आपकी फ़ोन स्पीकर की प्रॉब्लम है आपके फ़ोन में सही हो जाएगी, रीस्टार्ट होती है। जो भी आपका स्पीकर की जो ऑप्शन है आपके फ़ोन में काम करने लगेगा, जहाँ से आप इसका यूज़ कर सकते हैं वीवो फ़ोन में। देखते हैं कि जो आपका फ़ोन है ऑन हो रहा है, तो ऑन होने में थोड़ी टाइम लग रहा है तो आपको थोड़ी इंतज़ार कर लेना है। और देखते हैं कि तो हमारा फ़ोन है थोड़ी देर में ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, जिससे आप अपने फ़ोन में जो प्रॉब्लम है आपकी स्पीकर प्रॉब्लम उसको सॉल्व कर सकते हैं ऑन होते ही। इस देखते हैं कि हम स्पीकर को टेस्ट कर लेते हैं। जो हमारा स्पीकर की प्रॉब्लम थी हमारे फ़ोन में सॉल्व हो चुकी है। तो देखते हैं कि हमारा फ़ोन लोडिंग हो रहा है। थोड़ी देर के लिए आपको उसको ओपन कर लेना इस तरीके से, तो ये ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप स्पीकर को टेस्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं कि जो हमारा स्पीकर है इसमें वॉइस वगैरह शो हो रही है। तो इस तरीके से स्पीकर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं वीवो फ़ोन में। तो आपको वीडियो इसलिए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करें, वीडियोज़ को शेयर करें।